100 से ज्यादा बच्चों की मौत भारत में बने कफ सिरप के पीने से। उज्बेकिस्तान और कैमरून गवर्नमेंट ने भारत सरकार से यही कहा है। सेंट्रल ड्रग स्टैंडर्ड कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन के हेड ने क्लोरफेनरामाइन और फिनाइलएफ्रिन फिक्स डोज कॉम्बिनेशन वाले कफ सिरप पे बैन लगा दिया है। तो ध्यान देने वाली बात यह है कि ये बैन 4 साल से कम उम्र के बच्चों के लिए लगाया गया है, जिन्हें आमतौर पे सर्दी खांसी होने पर ये कफ सिरप दी जाती थी। तो अगर आपके घर पे भी 4 साल से कम उम्र के छोटे बच्चे हैं तो उनके बीमार पड़ने पर अपने मन से या किसी भी झोला छाप डॉक्टर के कहने से कोई सी भी कफ सिरप लाकर उन्हें ना दें। तो किसी अच्छे चाइल्ड स्पेशलिस्ट के पास जाएं, जो कि बच्चे की एज और बच्चे का वेट दोनों अच्छी तरीके से चेक करके उसकी दवा को डिसाइड और उसकी डोजिंग करेगा, जिससे कि कफ सिरप के हो रहे पूरे इफेक्ट आपके बच्चे पे ना हो पाए। तो इस वीडियो को शेयर कर दो उनके साथ जिनके घर में 4 साल से छोटे बच्चे हैं। तो इस इंफॉर्मेशन को ध्यान में रखिए और ऐसे ही और इंफॉर्मेशन के लिए स्टे ट्यून्ड।